हेलो दोस्तों, तो ये देख सकते हो, ये है सब मेरी गाड़ियाँ, खिलौने जितने हैं मेरे सब देख सकते हो आप सब दोस्तों। ये देख सकते हो, ये सब मेरे खिलौने हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, और ये देख सकते हो, और ये देखो दोस्तों, ये है कार, स्पोर्ट कार। और ये देखो दोस्तों, ये है हेलीकॉप्टर। और ये देखो दोस्तों, ये है ट्रैक्टर। और ये देखो दोस्तों, ये है बाइक, स्पोर्ट बाइक। और ये देख सकते हो दोस्तों, ये है हाथी वाली साइकिल। और ये देखो दोस्तों, ये है कार। और ये देख सकते हो दोस्तों, ये है प्लेन। और ये देखो दोस्तों, ये है गाड़ी। ये देख सकते हो दोस्तों, ये और प्लेन हमारे पास है। और ये देख सकते हो दोस्तों, ये है रोड रोलर। और ये देखो दोस्तों, ये है पुलिस गाड़ी। देख सकते हो दोस्तों, तीन तीन मेरे पास पुलिस गाड़ी है। और ये देखो दोस्तों, ये है मेरे पास मिनी ट्रैक्टर छोटा सा, और पीछे ट्रॉली भी है दोस्तों। और ये देख सकते हो दोस्तों, ये है पेट्रोल पंप वाली गाड़ी छोटी सी हमारे पास। और ये देख सकते हो दोस्तों, ये है रोड सही करने वाली गाड़ी। और ये देख सकते हो गाइस, एक बड़ी सी हमारे पास पुलिस कार है। और ये देख सकते हो गाइस, ये कौन सी गाड़ी है। और ये देखो दोस्तों, ये है मेरे पास जेसीबी। और ये देखो दोस्तों, ये मेरे पास फैंसी कार। और ये देखो दोस्तों, ये हमारे पास नैनो कार। और एक फैंसी कार हमारे पास और है दोस्तों, ये देख सकते हो। और एक नैनो कार और है। तो देख सकते हो दोस्तों, इतने खिलौने हैं मेरे पास। ठीक है, तो चलो इन सबको हम गिराने वाले हैं आज खाई में। ठीक है दोस्तों, तो चलो हम एक एक करके गिराते हैं दोस्तों। तो ये देख सकते हो दोस्तों, तो चलो हम इनको एक एक करके गिराते हैं दोस्तों। तो पहली बारी इस कार की है दोस्तों, ये देख सकते हो दोस्तों, ये है कार। तो पहली बारी इस कार की है। तो चलो हम इसको लेके चलते हैं। वो देखो उधर जाके गिरी। तो चलो अभी हमारे पास और है, हम और को भी गिराते हैं। तो ये देखो गाइस, ये इस कार को भी हम लेके चलते हैं। तो चलो, वाह गाइस, इसको भी ये भी गिर गई। तो चलो हमारे पास पुलिस कार है, हम पुलिस कार को लेके चलते हैं। वाह गाइस, ये भी गिर गई गाइस। तो ये देख सकते हो गाइस, हमारा स्पोर्ट का। तो चलो हम इसको भी लेके चलते हैं दोस्तों। ये भी पलट गई गाइस। तो चलो ये देखो, हमारे पास ये छोटा सा जेसीबी देख सकते हो दोस्तों। तो चलो हम इसको लेके चलते हैं। ये देख सकते हो गाइस, ये है जेसीबी। तो चलो हम इसको लेके चलते हैं दोस्तों। वाह गाइस, ये भी गिर गया। तो चलो अभी हम लेके चलते हैं एक बड़ी सी पुलिस कार। तो चलो दोस्तों, ये भी हम लेके चलते हैं। वाह दोस्तों, ये भी गिर गया दोस्तों। हम लेके चलते हैं इस छोटी सी कार को। चलो दोस्तों, इसको लेके चलते हैं। वो भी गिर गया दोस्तों। तो चलो अभी हम पेट्रोल पंप वाली गाड़ी को लेके चलते हैं दोस्तों। ये भी गिर गया दोस्तों। और ये देखो दोस्तों, ये हमारा ट्रैक्टर। तो चलो हम इसको भी लेके चलते हैं दोस्तों। वाह दोस्तों, ये भी गिर गया दोस्तों। तो अभी हम इसको ले चलते हैं दोस्तों। ये देख सकते हो, ये भी गिर गई दोस्तों। ये हम ले चलते हैं इस बड़ी वाली गाड़ी को। ये भी गिर गई दोस्तों। तो अभी हम निकलते हैं एक छोटी सी पुलिस कार। ये देख सकते हो गाइस। चलो
वाह दोस्तों ये भी गिर गई। तो चलो अभी हम ले चलते हैं रोड रोलर को। चलो वाह दोस्तों ये भी गई। अभी बारी है दोस्तों, ये देखो प्लेन की, ये देखो दोस्तों ये है प्लेन। तो चलो हम इसको प्लेन को भी लेके चलते हैं। वाह वेरी नाइस गाइस, ये भी गिर गई गाइस। तो अब भी देखो गाइस इतना सारा बच्चा है। अभी हम अपने इस गाड़ी को ले चलते हैं, रिक्शा। ये है रिक्शा, बड़ा रिक्शा, देख सकते हो दोस्तों। ये है बड़ा रिक्शा, ये देख सकते हो दोस्तों, ये देखो दोस्तों ये है बड़ा रिक्शा। तो चलो हम इसको भी लेके चलते हैं दोस्तों। तो चलो वाह गाइस ये तो गिर के उधर उठ गया गाइस। चलो अभी हम एक और प्लेन को लेके चलते हैं। वहाँ गिर गई दोस्तों। तो चलो हम अभी एक रोड रोलर को लेके चलते हैं, देख सकते हो दोस्तों। तो चलो हम इसको लेके चलते हैं। वाह गाइस वो भी गिर गई। अभी हम लेके चलते हैं अपने कार को। ये देखो गाइस ये हमारा कार है गाइस। ये